भाई सुनो सुनो सुनो, मैं ये कह रहा था यार, वो तुम्हें पता है न्यूज सुनी तुमने? क्या? चूहों ने फांसी लगा ली। वो तो मुझे पता है। तुम्हें कैसे पता? 1 घंटे टाटा की गाड़ी में बैठ गया होगा ना, रेटिंग नॉइज सुन के शर्म के मारे बेहोश हो गया होगा, फांसी लगा ली। ओहो, तो ये बात है। चूहे तो फालतू में बदनाम है, रेटिंग नॉइज से टाटा की गाड़ियां करती है। झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। अच्छा जी, कैसे करती हैं? ऐसे देखो, अरे ये भी है क्या? चूहे तो इसीलिए तो मरेंगे, चूहे फांसी लगा के। टाटा की गाड़ी ने उनका जीना हराम कर दिया है, उनकी नौकरी छीन ली। नौकरी छीन ली उनकी यार। नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, ऐसे नौकरी नहीं मिलेगी। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया मैं तो। अगर शेयर करो ये टाटा लवर को, जो बोलते हैं टाटा टाटा लेंगे।